हे गाइस, मेरा में अभी नॉब देखे नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे ओप्पो F11 एंड F11 प्रो के बारे में। गाइस आज का हमारा टॉपिक है कीबोर्ड साउंड सेटिंग्स, हाउ टू इनेबल एंड डिसेबल कीबोर्ड साउंड। तो गाइस कैसे अपने फोन में देखिए आप कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल कर पाएंगे, तो इस वीडियो में हम सब जानेंगे। तो गाइस वीडियो को आखिरी देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो गाइस बिना टाइम वेस्ट कर यह वीडियो स्टार्ट करते, तो आप सेटिंग्स में जाइएगा एंड यहाँ पे आप नीचे आके देखिए एडिशनल सेटिंग्स ऑप्शन पे। एंड यहाँ पे आपको देखिए फोर्थ ओपन दिया आता है कीबोर्ड एंड इन्फॉर्मेटर वाला, तो आप क्लिक करिएगा। एंड यहाँ पे आपको देखिए जीबोर्ड पे क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे आपको देखिए सेकंड ऑप्शन दिया आता है प्रेफरेंसेस वाला, तो आप क्लिक करिएगा। एंड यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करिएगा, तो यहाँ पे आपको नीचे में देखिए साउंड ऑन की प्रेस ऑप्शन दिया आता है, तो आप इसे ऑन कर दीजिएगा। तो गाइस जैसे आप इसे ऑन करेंगे तो आपके फोन में देखिए कीबोर्ड साउंड इनेबल हो जाएगा। एंड यहाँ से देखिए आप वॉल्यूम को यहाँ से देखिए कीबोर्ड के वॉल्यूम को कंट्रोल कर पाते, एडजस्ट कर सकते हैं इजीली तरीके से अपने फ़ोन में। अगर आप अपने फ़ोन में देखिए कीबोर्ड साउंड को डिसेबल करना चाहते तो आप इस टाइप से इसे डिसेबल कर पाते। तो इस टाइप से देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल कर पाते। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।